Go. बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट ओडिशा छुईब मौसुमी घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना तेज जाना संपूर्ण अपडेट ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पढ़ुंट आपंकर सांग साथी मानक वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुंटे पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज आगामी 3 ରୁ 4 दिन भितर ओडिशा छुईब मौसुमी एने पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र मौसुमी वायु प्रथमे दक्षिण ओडिशा छुईब तेज दक्षिण ओडिशा पर राज्यर अन्य अंचल को छुईब ओडिशा रे मौसुमी प्रवेश पाग अनुकूल रही पाणीपाग विभाग पक्षर एने सतर्क सूचना दि जाइछि तेज मौसुमी ओडिशा छुईब पर जो भाव में राज्य में असह्य ताती अनुभूत होती मुक्ति मिल तेज 6 तारिख में उपकूल ओडिशा गुड़गुड़ी जारी रहिबो 7, 8 और 9 तारिख में किसी स्थान में हिट वेव हो पारे एने सूचना देछि पाणीपाग विभाग तेज नुआपड़ा बलांगीर बरगढ़ और झारसुगुड़ा में हिट वेव रहित 9 तारिख में किसी स्थान में वर्षा सहित पवन होबार संभावना रही तेज आगामी 5 दिन में दक्षिण ओडिशा घड़घड़ी सहित वर्षा हो पारे किसी स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा होबार संभावना रही एने सूचना देछि पाणीपाग विभाग तेज आगामी 3 ରୁ 4 दिन भितर ओडिशा छुईब मौसुमी आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पूर्वानुमान प्रथमे दक्षिण ओडिशा को मौसुमी वायु छुईबा नहीं पाग रही अनुकूल तेज काली किसी स्थान में घड़घड़ी सहित वर्षा संभावना रही।